तो हेलो दोस्तों, आज मैं आया हुआ हूँ साइड पे द वेदा ग्रीन। ये इसका सेटअप हमने बना के दिया था दोस्तों, और इसमें हमारा जो काम चला था, इसमें चला था हमारा फैब्रिकेशन का, ग्लास का, एलिवेशन का, पीओपी का। तो दोस्तों पीओपी में कुछ रिपेयरिंग आया हुआ है, तो वही रिपेयर करवाने के लिए आया हूँ दोस्तों। और यहाँ पे लड़के भी लगे हुए हैं काम पे, जैसा कि आप देखो, ये देखो लगे हुए हैं सब।